Hello, welcome to another class on fundamentals of investment. So the topic today that we are going to study is financial derivatives. So let's begin. First and foremost, we really need to know what are financial derivatives. What are derivatives? So derivatives are financial contracts whose value is linked to the value of an underlying asset. They are complex financial instruments that are used for various purposes, including hedging and getting access to additional assets on market. अब derivatives मतलब किसी भी चीज को जब आप derive करते हो एक underlying asset से तो उसको हम derivative कहते हैं. So and derivatives कैसे आते हैं हमारे need जब किसी चीज की जरूरत होती है तो उस need को sustain करने fulfill करने के लिए अगर मार्केट में कोई प्रोडक्ट नहीं है तो जो अवेलेबल प्रोडक्ट्स है उससे एक नया प्रोडक्ट बनता है उसको हम क्या बोलेंगे डेरिवेटिव बोलेंगे. जैसे कि अगर दही है दूध है अगर दूध से आप दही बना रहे हो तो जो दही है वो क्या हो जाएगा एक डेरिवेटिव प्रोडक्ट हो जाएगा. मेन प्रोडक्ट क्या होगा मिल्क ही होगा. सो दिस इज व्हाट यू मीन बाय डेरिवेटिव. सो मोस्ट डेरिवेटिव्स आर ट्रेडेड ओवर द काउंटर. However, some of the contracts, including options and futures, are traded on specialized exchanges. The biggest derivative exchange include the CME Group, the Korea Exchange, and Eurex. So, history of derivative, history of the market. Derivative are now not new financial instruments. For example, the emergence of the first futures contract can be traced back to the second millennium BC in Mesopotamia. However, the financial instrument was not widely used until the 1970s. Introduction of new valuation techniques sparked the rapid development of derivatives market. Nowadays, we cannot imagine modern finance without derivatives. So basically आपने समझा कि derivatives होता क्या है लेकिन उसके अंदर क्या आते हैं what are the types of derivatives. This is important to know. So basically there are four types of derivatives. First one is forward. यहाँ पे forward और future को एक ही point किया गया है but we will आप जब अपना exam में answer लिखोगे तो आप उसको चार parts में बांट देना. First one is forward, second future, third option, and fourth is swap. See, there are more derivatives, but these are the main types of derivatives that you need to know. So, forward kya hota hai? Maan lo aapko koi company ka stock kharidna hai, to aapne kya kiya ki aapko us company ka stock to kharidna hai, but aap jisse kharidne wale ho usko bolte ho that I will buy your company stock on a future date at a predetermined price. जैसे कि वो आपने वो stock को पसंद किया, आपने कहा कि मैं ये stock आपसे ही लूँगा, but I'll take it on अभी 2020 है मैं 19th June 2020 को ये stock लूँगा, 2021 को. ये पहला part हुआ. दूसरा part हुआ कि आपने आज ही उसका price भी set कर लिया. मान लो उस स्टॉक का अभी करंट प्राइस है 100. आपने इसी प्राइस पे कहा कि मैं 100 रुपीस में फ्यूचर में खरीदूंगा ये पर्टिकुलर स्टॉक को. तो ये हो गया दो फैक्टर्स जो आपने फिक्स कर लिया. तो ये हो गया आपका एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जहां आपने आज ही सब कुछ डिसाइड कर लिया कि फ्यूचर में आपको इसको परचेज करना है, एक पर्टिकुलर डेट पे परचेज करना है और एक पर्टिकुलर प्राइस पे परचेज करना है. भले उस स्टॉक का प्राइस राइज हो या गिर जाए उससे आपको फर्क नहीं पड़ता. अगर वो 100 रुपीस का स्टॉक 120 रुपीस में मिलेगा आप तब भी उसको 100 रुपीस में खरीदोगे, और अगर वो 100 रुपीस का स्टॉक 80 रुपीस पे चला जाता है तब भी आप उसको कितने पे खरीदोगे, 100 पे ही खरीदोगे. तो यहाँ पे आपको फायदा भी हो सकता है, नुकसान भी हो सकता है, या फिर कुछ ना हो, प्राइस चेंज ही ना हो. और ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स आप तब करते हो जब आप श्योर होते हो कि चेंजेस, यू नो व्हेन यू थिंक कि नहीं इसके प्राइस तो अब
फॉल हो राइज होने वाले हैं, लेट मी परचेज इट एट अ वेरी लेस प्राइस. और ये सिर्फ परचेज का ही नहीं है, फॉरवर्ड एंड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कैन हैपन फॉर बोथ काइंड ऑफ सिचुएशन, जहां पे या तो फिर आप परचेज कर रहे हो या फिर आप सेल कर रहे हो. तो जो आपको दो बातें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में मैंने बताया, वही सेम बातें आपको फ्यूचर में भी फॉलो करना है. फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स आर ऑल्सो लाइक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, बट यहाँ पे बस एक डिफरेंस है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होता है आपका ओवर द काउंटर, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होता है आपका सेकेंडरी मार्केट में यानी कि स्टॉक एक्सचेंज में. तो ओवर द काउंटर अगर हो रहा है तो यहाँ रिस्क होने के चांसेस ज्यादा होते हैं जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में है. लेकिन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्योंकि वो सेकेंडरी मार्केट में हो रहा है, उसको वो सेबी के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग होगा, तो वहां आपका रिस्क कम होता है. सो दीज आर द टू डेरिवेटिव्स दैट यू केम टू नो. क्या है वो फॉरवर्ड एंड फ्यूचर ऑलमोस्ट सिमिलर, बस एक डिफरेंस जो मैंने भी आपको बताया. ऑप्शंस, ऑप्शंस क्या होता है, देखो नाम से ही समझो ऑप्शन. यहाँ आपका आपको एक ऑप्शन मिलता है कि आप या तो फिर सेल कर सकते हो या परचेज कर सकते हो. ये आपको एक राइट दे देता है, लेकिन ये आपके लिए एक ऑब्लिगेशन नहीं है. जरूरी नहीं है कि आपको ये करना ही करना है. यू आर परचेजिंग एन ऑप्शन टू आइदर यू कैन बाय दैट सिक्योरिटी और सेल दैट सिक्योरिटी ऑन अ फ्यूचर डेट एट अ प्री डिटरमाइंड प्राइस. बट ऐसा कंपल्शन नहीं है कि जब वो फ्यूचर डेट आएगा तो आपको वो यू नो वो डील को फुलफिल करना ही है. आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप बोल दो कि नहीं आई विल नॉट सेल माय सिक्योरिटी या फिर आई विल नॉट परचेज द सिक्योरिटी. इसको क्या बोलते हैं, ऑप्शन बोलते हैं. ऑप्शन गिव्स यू द राइट टू परचेज और सेल अ सिक्योरिटी, बट इट इज नॉट एन ऑब्लिगेशन. इसको फुलफिल करना जरूरी नहीं है. आप इसमें आप देखो ऑप्शन खरीदने के लिए एक आपको प्रीमियम प्राइस पे करना पड़ता है, ऑप्शन प्रीमियम पे करना पड़ता है. तो वही आपका लॉस होगा अगर आपने अपना राइट पे एक्सरसाइज नहीं किया. एंड दिस इज जनरली डन व्हेन यू सी कि आपको वो ऑप्शन से ज्यादा प्रॉफिट मार्केट पे यानी कि स्टॉक एक्सचेंज में बेचने से मिलता है, तभी ऐसा होता है कि आप अपना ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करते हो. तो अगर आप वैसा कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको स्टॉक मार्केट में फायदा हो रहा है तभी कर रहे हो. तो लॉसेस तो जनरली नहीं होते हैं, बट अगर हो भी गया तो दैट इज अपॉन योर कॉल. ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपना ऑप्शन एक्सरसाइज किया है कि नहीं किया है. स्वैप्स, स्वैप्स क्या होता है, स्वैप मतलब एक्सचेंज. तो स्वैप में आपको क्या करना है कि आपने सपोज आपने बैंक से लोन लिया, उस बैंक ने आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे लोन दिया, फिर दूसरे इंसान ने बैंक से लोन लिया, उस इंसान ने उसको फ्लोटिंग रेट पे लोन मिलाया. तो यहाँ पे क्या हो गया है कि फिक्स एंड फ्लोटिंग रेट से अब आपको लग रहा है कि नहीं मुझे तो फिक्स इंटरेस्ट पे बहुत महंगा पड़ रहा है, तो मुझे फिक्स इंटरेस्ट नहीं देना है, मुझे फ्लोटिंग रेट चाहिए. और आपको कोई और इंसान मिलता है जिसको सोचना है कि उसको फ्लोटिंग महंगा पड़ रहा है तो उसको फिक्स इंटरेस्ट देना है. तो यहाँ पे आप स्वैप कर लोगे, लोन नहीं स्वैप करोगे, इंटरेस्ट पेमेंट स्वैप कर लोगे कि वो ए आपका इंटरेस्ट देगा, आप बी हो, और बी किसका इंटरेस्ट देगा, ए का इंटरेस्ट देगा. बट यू हैव टू कीप वन थिंग इन माइंड कि अगर यहाँ पे किसी भी एक पार्टी ने डिफॉल्ट किया, मान लो आपने ए का इंटरेस्ट पे करने में गलती कर दी, आपने एक महीना पे नहीं किया, तो फिर क्या होता है कि आप अपना इंटरेस्ट रेट पे करोगे, वो बी अपना इंटरेस्ट बी अपना करेगा, ए अपना करेगा. एंड जिसके साथ डिफॉल्ट हुआ यानी कि ए का जो आपने नहीं पे किया था, वो भी प्राइस ए ही बेयर करेगा, मतलब ए को नुकसान हो रहा है. सो दिस वॉज योर स्वैप. I have explained it to you. You can pause the video, read it. It is very important to understand this portion because both from your understanding point of view and your examination point of view. So please isko pad lena. It's very important topic, derivatives. Moving on. Ye hai aapke advantages of derivatives. Ki derivatives kyu lene chahiye? Derivatives pe kyu invest karna chahiye? Hedging risk exposure. See. Risk
हेजिंग रिस्क एक्सपोजर, मतलब हेज क्या होता है, जब आप रिस्क को मैनेज कर लेते हो अपने, उसको बोलते हैं हेज करना, दैट इज मैनेजमेंट ऑफ योर रिस्क। ठीक है, हेजिंग रिस्क एक्सपोजर का ये मतलब होता है कि मार्केट में मान लो रिस्क है, तो आपने आज ही कोई ऐसा डिसीजन ले लिया जिससे आपका रिस्क रिड्यूस हो गया। सपोज आपको एक फार्मर हो, आप अपना आपका जो प्रोड्यूस है, मान लो आप टोमेटो सेल कर रहे हो, टोमेटो का प्राइस है करेंटली 50 रुपीज, आपको लगता है कि फ्यूचर में उस टोमेटो का प्राइस रिड्यूस होने वाला है, तो ये आपके लिए एक रिस्क है। तो हाउ विल यू नाउ यू विल फील कि अब इस रिस्क को कैसे मैनेज करना है। तो व्हाट यू कैन डू हियर इज, आप अपना टोमेटो के लिए एक परचेजर आज ही खोलना शुरू कर दोगे और बोलोगे कि यू नो मुझे 3 महीने के बाद दें, मुझे आज ही आप मेरे से टोमेटो ले लो इतना क्वांटिटी का, या फिर 3 महीने बाद आप मेरे से टोमेटो खरीदना, आज मार्केट प्राइस 50 रुपीज है, 3 महीने के बाद भी मैं आपको 50 रुपीज पे ही देने वाला हूँ। सो आप यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो, उस कॉन्ट्रैक्ट में आप क्या करते हो, आपको क्योंकि डर लग रहा है कि यहाँ पे रिस्क आ सकता है, प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, एंड यू थिंक कि प्राइसेस विल फॉल, so what you do is you hedge your risk by signing a contract today of जिसमें आपने 3 महीने बाद कही, 3 महीने बाद आपने बोला कि सेल करोगे अपने टमेटोज को, आज आपने उसके प्राइसेस भी फिक्स कर दी, दैट इज 50 रुपीज पे ही सेल करोगे। तो यहाँ पे आपने क्या किया, आपने हेज कर लिया अपना टमेटोज, यानी कि योर सिक्योरिटीज हैज बीन हेज्ड, यू हैव कवर्ड योर सिक्योरिटी, मतलब कवर्ड योर रिस्क। See, लेकिन यहाँ आपको फायदा हुई जरूरी नहीं है, बिकॉज इवन इफ यू हैव हेज्ड इट, क्या पता फ्यूचर में टोमेटो का प्राइस 50 तो अभी है, गिरने के बजाय 80 रुपीज हो गया, तो आपके फ्यूचर में जब 3 महीने बाद प्राइसेस 80 हुए, तो आपने तो 50 में ही सेल किया, क्योंकि आपने तो कॉन्ट्रैक्ट पहले ही साइन कर लिया था। तो यहाँ लॉसेस के भी चांसेस होते हैं, बट हेजिंग इज दिस, सो दैट इज व्हाई यू नो पीपल गो फॉर हेजिंग। Hedging is done when you think the prices will fall or prices will rise and you want to protect your investment from that. Then the second point is underlying asset price determination. Derivatives are frequently used to determine the price of the underlying asset. For example, the spot prices of the futures can serve as an approximation of a commodity price. So, jaise ki maan lo aapko stock ka price hai, उससे आप अपना फ्यूचर में क्या प्राइस होगा वो डिटरमाइन कर सकते हो उस असेट का, एंड बिकॉज यू कैन डिटरमाइन इट, यू कैन यू नो फ्यूचर में जब आप कोई कॉन्ट्रैक्ट्स बना रहे हो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स बना रहे हो, तो आप उस अकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको मालूम चला कि कोई सिक्योरिटी जिसका प्राइस अब रेज होने वाला है, आपने मान लो आपके पास 100 रुपीज का सिक्योरिटी आपने देखा है मार्केट में है, और आपको लगता है कि उसका प्राइस 120 होने वाला है, तो आप एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हो जिसमें फ्यूचर में जब वो 120 का होगा, आप अभी उसका प्राइस डिटरमाइन कर लोगे कि फ्यूचर में आई विल बाय दिस सिक्योरिटी फ्रॉम यू फॉर 100 रुपीज। तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, 20 रुपीज का फायदा कमा रहे हो, क्योंकि वो फ्यूचर में 120 का होगा ऐसा आपको लगता है, आपने आज ही प्रीडिटरमाइंड प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया कि वो मैं आपसे फ्यूचर में खरीदूंगा 100 रुपीज में। तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द एडवांटेज ऑफ व्हाट डेरिवेटिव्स। मार्केट एफिशिएंसी, इट इज कंसिडर्ड दैट डेरिवेटिव इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ फाइनेंशियल मार्केट। बाय यूजिंग डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स वन कैन रेप्लिकेट द पे ऑफ ऑफ द असेट्स, देयरफॉर द प्राइसेस ऑफ द अंडरलाइंग असेट्स एंड एसोसिएटेड डेरिवेटिव टेंड टू बी इन इक्विलिब्रियम टू अवॉइड आर्बिट्रेज अपॉर्चुनिटीज। तो ये मार्केट को बहुत एफिशिएंट रखता है, और डेरिवेटिव्स एक्चुअली आर कंसीडर्ड टू बी वेरी प्रॉफिटेबल, क्योंकि यहाँ पे आपको यू नो यू हैव द राइट, यू हैव आपको एक राइट मिलता है एक्सरसाइज करने का, कि आप अपना अभी से ही यू नो यू कैन हेज योर सिक्योरिटीज, यू कैन टेक केयर ऑफ फ्यूचर प्राइसेस, आप उस अकॉर्डिंग अपना एक कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हो। तो ये काफी एफिशिएंसी प्रोवाइड करता है टू द इन्वेस्टर्स, एक्सेस टू अवेलेबल असेट्स और मार्केट्स।
Derivatives can help organizations get access to otherwise unavailable assets or markets. By employing interest rate swaps, a company may obtain a more favorable interest rate related to interest rates available from direct borrowing. तो अगर आप इंटरेस्ट रेट स्वैप करते हो, जैसे कि मान लो आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे मिल रहा है, आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट नहीं चाहिए, फ्लोटिंग इंटरेस्ट चाहिए, तो यू कैन आराम से यू नो स्वैप बिकॉज ऑफ डेरिवेटिव मार्केट, इन डेरिवेटिव मार्केट, एंड वहां पे आपको काफी बहुत सारी फैसिलिटीज आपको मिलते हैं जो इन जनरल आपको अवेलेबल नहीं है. जैसे कि देखो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स हो गया, ऑप्शंस हो गया, ऑप्शंस में भी पुट एंड कॉल ऑप्शंस होते हैं, ये सारे ऑप्शंस आपको इन जनरल मार्केट में अवेलेबल नहीं है, बट इन डेरिवेटिव्स यू गेट ऑल दीज फैसिलिटीज. सो व्हाट इज द डिसएडवांटेज ऑफ डेरिवेटिव्स? सी दिस इज, अगर एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी है, जैसे कि हाई रिस्क है बिकॉज मार्केट इज वेरी वोलेटाइल, यू कैन नॉट डिटरमाइन द फ्यूचर टुडे. तो आप एक स्पेक्यूलेशन या फिर एक गेस तो कर लेते हो कि फ्यूचर में ये प्राइस हो सकता है, उस बेसिस पे आप अपना फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हो, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हो, बट समटाइम्स व्हाट हैपेंस इट कि जो आप सोचते हो उसको ऑपोजिट हो जाता है बिकॉज मार्केट इज वेरी अनप्रिडिक्टेबल. तो इसीलिए ये बहुत रिस्की होता है डेरिवेटिव्स. स्पेक्यूलेटिव फीचर्स, वी स्पेक्यूलेट इन डेरिवेटिव मार्केट, हम ऐसा अनुमान लगाते हैं, गेस करते हैं कि हाँ प्राइसेस अप जाएंगे, प्राइसेस डाउन जाएंगे. सो इट इज फुल ऑफ स्पेक्यूलेशन, एंड स्पेक्यूलेशन जरूरी नहीं है कि सही ही हो. सो ड्यू टू एक्सट्रीमली रिस्की नेचर ऑफ डेरिवेटिव्स एंड देयर अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर, अनरीजनेबल स्पेक्यूलेशन मे लीड टू ह्यूज लॉसेस. देन काउंटर पार्टी रिस्क, Although derivatives traded on exchange on the exchanges generally go through a thorough due diligence process, some of the contracts traded over the counter do not include a benchmark for due diligence. Thus, there is a possibility of counterparty default. देखो, जब आप stock market में कुछ कर रहे हो, अपना product को buy and sell कर रहे हो, तो वहाँ क्या होता है कि वो that transaction is recorded, but over the counter में क्या होता है कि आप directly deal कर रहे हो with your speculator, your arbitrager. तो जरूरी नहीं है, you know, one person can default, and here if a person is defaulting, you cannot go to someone else to ask for help. This is stock market में you know you can go for help, you can ask for help. आप सीबी में कंप्लेन कर सकते हो, ग्रीवेंस रिड्रेसल कर सकते हो, बट जब आप ओवर द काउंटर डील कर रहे हो तो वहां तो आप डायरेक्ट डील कर रहे हो ना किसी थर्ड पार्टी से, तो यहाँ पे आपको वो फैसिलिटीज नहीं मिलेंगे. तो ये भी एक रिस्क होता है, एंड दिस रिस्क इज नॉट देयर इन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बट डेफिनेटली देयर इन फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ओवर द काउंटर होता है. सो द नीड टू फॉर डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स की जरूरत क्यों है, हमें मतलब डेरिवेटिव्स आपको क्यों लेना चाहिए? टू हेज, हेज क्या होता है, मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, रिस्क से बचने के लिए हम क्या करते हैं, डेरिवेटिव्स में इन्वेस्ट करते हैं. तो आपको मैंने पहले ही बताया है कि कैसे वो रिस्क मैनेज होता है, बट अगेन अभी जब बताया है तो लेट्स रीड इट. डेरिवेटिव्स वर ओरिजिनली क्रिएटेड एज टूल्स फॉर हेजिंग. Business face a loss of risk related to commodity prices in the day-to-day operations, क्योंकि commodity के prices on a daily basis change होते हैं. For instance, the operation of an airline firm are largely affected by the prices of jet fuel. The prices of jet fuel fluctuate on a daily basis. Hence, business cannot earn a stable income. Organizations usually prefer stability, and hence there is a need for financial instrument which can ensure stable prices regardless of the rise and fall in the commodity prices. So no matter how up the prices goes or how down the prices go, hedging helps you in, you know, ensuring ki aapko ek stable price mile. Jaise agar aapne ek commodity ko aapko lena hai aur aapko lagta hai ki iske prices fall honge ya rise honge, to aap aaj hi uske liye ek seller purchaser khojoge
उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करोगे, प्राइस डिटरमाइन कर लोगे, एंड जब वो जाएगा तो आप उसको सेल कर लोगे। ये डेरिवेटिव का फीचर है, एंड ये फीचर दिस फीचर ऑफ डेरिवेटिव हेल्प्स यू इन हेजिंग, हेज प्रोवाइड करता है, रिस्क मैनेजमेंट प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, रीड दिस, अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली, बहुत लॉजिकल है, रटने की जरूरत नहीं है, समझ जाओगे तो एग्जाम में पेपर में आराम से लिख सकते हो अपने शब्दों में। सो प्लीज रीड इट एंड अंडरस्टैंड, कुछ रटने वाली चीज नहीं है। नाउ स्पेक्युलेट, द सेकंड मोस्ट कॉमन रीजन बिहाइंड द यूसेज ऑफ डेरिवेटिव इज स्पेक्युलेशन। यू सिट एंड यू स्पेक्युलेट। नाउ दिस मे नॉट सीम लाइक अ लेजिटिमेट रीजन, however speculators are necessary participants in any market as they provide liquidity. See how can you speculate, aap dekh rahe ho na, jaise you know, you don't think the prices will you don't what you do is you are seeing that what people are doing, you are seeing ki ek 50 rupees ka commodity hai jisko ek insaan 50 rupees mein bech raha hai, and you are speculating that the prices of this commodity will not rise. Wo 50 rupees pe bech raha hai, you know that the price of that commodity after 3 months will actually rise to 80 rupees. So ye aapne speculate kiya ki acha wo a b ko 50 rupees mein jo commodity bech raha hai 3 mahine ke baad us commodity ka price to 3 mahine ke baad market mein 80 rupees ka hone wala hai. So here what you have done is you have speculated the price based on certain trend. आप क्या करोगे, आप बोलोगे कि मैं ए से खरीद लेता हूँ वो कमोडिटी को 50 रुपीस में, 3 महीने के बाद मैं खरीद लूंगा, एंड देन आई विल सेल द सेम कमोडिटी इन द सेकेंडरी मार्केट फॉर 80 रुपीस। तो यहाँ पे आपने प्रॉफिट कमा लिया। Hedging happens when parties to a contract have a genuine business interest in the underlying asset. Speculation is exact opposite. Speculators have no interest in the underlying asset and take part in the contract because they believe that they can make a gain out of the price movement. So यहाँ पे क्या हुआ? A और B जब अपने आप में exchange कर रहे थे, तो उनको काम था. They were hedging it because ए को सेल करना था क्योंकि ए को लॉस नहीं चाहिए था, और बी को खरीदना था क्योंकि बी को जरूरत था। तो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कि ठीक है 3 महीने बाद मैं तुम्हारा तुमसे ले लूंगा एट 50। बट यहाँ पे जो स्पेक्युलेटर है उसको कोई काम नहीं था, लेकिन उसको क्या करता था, उसको प्रॉफिट कमाना था। उसको पता था कि वो 50 रुपीज का जो कमोडिटी है उसका प्राइस फ्यूचर में 80 होने वाला है। तो वो प्रॉफिट कमाने के लिए क्या किया, वो गया, वो बोला ए को कि तुम बी को मत भेजो, यू सेल इट टू मी, मैं 50 रुपीज भी तुमसे 3 महीने के बाद खरीद लूंगा। एंड देन व्हाट दिस पर्सन डज इज दिस पर्सन सेल्स द सेम स्टॉक या द सेम कमोडिटी इन द स्टॉक मार्केट, इन द सेकेंडरी मार्केट एट अ हायर प्राइस, एंड व्हाट डज ही मेक्स प्रॉफिट, गेन करता है। फॉर इंस्टेंस इफ यू बिलीव दैट द यूएस डॉलर विल डेप्रिसिएट सिग्निफिकेंटली अगेंस्ट द यूरो इन द नेक्स्ट मंथ, derivative contracts enable you to take a position on this in the market. Since derivative contracts are extremely leveraged, speculation in the derivative market is highly risky business. However, there are people who specialize in doing so. So obviously, you know, one of the disadvantage of the derivative market is risk. It is very high risky. So that is why जरूरी नहीं है कि आप जो आप speculate कर रहे हो वो सच में हो. But again, people with experience can actually predict very accurately. So it depends from people, person to person, speculator to speculator. Circumventing regulations. Derivatives also helps in circumventing regulations. यहाँ पे आपको एक pension fund का example मिलेगा, जिसमें देखो pension fund को आप किसी risky market में invest नहीं कर सकते हो। बट डेरिवेटिव आपको ऐसा प्रोडक्ट देता है जहां पे रिस्क कवर हो जाता है, सो पेंशन फंड्स कैन इन्वेस्ट इन डेरिवेटिव्स। सो दिस इज व्हाट इज नोन एज सर्कमवेंटिंग रेगुलेशंस, मतलब रूल्स के पार जाना, आपको एक ऑप्शन प्रोवाइड कर देना जहां पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो। रीड इट,
it's easy to understand. Once you read it, you will understand. नहीं समझ में आएगा तो क्या करना है, दोबारा पढ़ना है. दोबारा नहीं समझ आएगा तो क्या करना है, तीसरी बार पढ़ना है. यू नो व्हेन यू रीड समथिंग अगेन एंड अगेन, क्लैरिटी मिलती है. हर रीडिंग में क्लैरिटी मिलती है. सही दिमाग से अगर आप कोई चीज को पढ़ रहे हो, शांत दिमाग से, एंड देन वंस यू गेट द क्लैरिटी, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, समझ में आ जाता है. इट्स ओके टू नॉट अंडरस्टैंड समथिंग इन द वेरी फर्स्ट रीड. इट्स ओके टू नॉट अंडरस्टैंड समथिंग इन द वेरी फर्स्ट वीडियो. उसके लिए आपको थोड़ा देखना पड़ेगा. Once you read it again and again, definitely you'll understand. So, minimizing trade cost. Investors all over the world do not like transaction cost, correct? So, आपको transaction cost देना पसंद नहीं है. Derivative provide a great way to avoid and evade them. This can be best explained with the help of an example. तो देखो यहाँ पे जो मैंने आपको पहले बताया था fixed interest rate and floating interest rate वाला example. तो यहाँ पे आराम से स्वैप हो गया इंटरेस्ट रेट, कोई कॉस्ट नहीं लगा, ट्रेडिंग कॉस्ट नहीं लगा. या फिर यू नो यहाँ पे एक सिर्फ बैंक के साथ है, तो जैसे कि एक पर्सन है जिसने लोन लिया है, वो फिक्स इंटरेस्ट रेट पे दे रहा है, उसने स्वैप कर लिया. उसने स्वैप करके क्या किया, उसने फिक्स को फ्लोटिंग में कर दिया. एंड नाउ दैट पर्सन इज पेइंग हिज इंटरेस्ट रेट ऑन फ्लोटिंग रेट बेसिस. यहाँ पे उसका कोई ट्रांजेक्शन कॉस्ट नहीं लगा क्योंकि उसने क्या किया था, स्वैप. Exercise के तो swap is what a derivative. So that is why derivatives can help you actually reduce your transaction cost. So this was all for today's class. Please read whatever I have taught you in today, taught you in the class. This chapter is very much important from exams perspective. I will definitely share questions regarding I'll help you with the kind of questions that can be framed from this chapter. Which are which can be important for your exam. So, आप अच्छे से पढ़ लो इसको, अच्छे से समझ लो इसको. और you can actually go use Google and know more about this topic. Book है, book से पढ़ो. All the best. And if you have any question, any doubt, you can ask me. I will definitely be there helping you. Thank you.